अगर आपके मशीन में ऐसा बीपिंग का प्रॉब्लम आ रहा है बार बार, जैसे कि अब मशीन शुरू होगा और फिर थोड़ी देर के बाद बीप करने लगेगा, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम देखते हैं हम क्या कर सकते हैं। तो इसको पहले पॉज कर दो, फिर इस डोर को, यहाँ पे एक मैग्नेट होता है जो अब ये पानी लग के ख़राब हो चुका है, तो ये मैग्नेट आप डायरेक्ट मार्केट से रिप्लेस कर सकते हैं। पर अगर आपके पास वो मतलब वो पॉसिबिलिटी नहीं है या फिर इतना वक्त नहीं है, तो आप घर पे ही एक चीज़ कर सकते हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा। तो आप अगर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक मैग्नेटिक सेंसर होता है मशीन का, जो उसको बताता है कि ये जो डोर है ये क्लोज्ड है। ये जो पोर्शन मैग्नेट जब यहाँ टच होता है तो वो दिखाता है कि ये डोर क्लोज्ड है, और फिर वो उसका खुद का ऑपरेशन शुरू कर सकता है। पर अभी अब ये मैग्नेट जब खराब हो चुका है तो वो सेंस नहीं कर पा रहा है कि डोर क्लोज है कि नहीं है। तो आपको क्या करना है, आपको कोई भी एक रैंडम मैग्नेट लेना है, जो ये मैंने स्पीकर से निकाला है, और अगर आप देखना चाहो तो यहाँ पे स्टार्ट करो, फिर ये मशीन बीपिंग का साउंड आएगा, तब हम उसको सिर्फ अगर यहाँ मैग्नेट रख देते हैं तो मशीन ऑटोमेटिक फिर से शुरू हो जाती है। पर हम ऐसा मैग्नेट पकड़ के तो बैठ नहीं सकते, तो उसके लिए एक सिंपल आप कर सकते हो, कोई भी घर पे एक वॉशर होगा, जैसे कि मैंने ये वॉशर लिया था, इसको मैंने बेंड किया है। ये जनरली हम यूज़ करते हैं कोई भी नट बोल्ट टाइट करते वक्त सपोर्ट के लिए। इस वॉशर को मैंने फोल्ड किया, फिर मैंने इसको यहाँ पे मैग्नेट लगा दिया, तो अब ये पूरा पोर्शन मैग्नेटिक हो गया। मैंने इसको यहाँ पे रख दिया ऐसे, जहाँ पे वो मैग्नेट का जो पोजीशन है वहाँ पे, और फिर मैंने स्टार्ट कर दिया। तो अकॉर्डिंग टू मशीन अब डोर भी क्लोज है, क्योंकि वो सेंसर ने मैग्नेट सेंस कर लिया है और उसका ऑपरेशन शुरू हो गया है। अभी आप धीरे से डोर को बंद कर सकते हैं। सिर्फ ध्यान रखिए कि आप जब ये बंद कर रहे हैं तो ये मशीन जब ड्राइंग प्रोसेस चल रहा है, जब ड्रायर घूम रहा है, तब ना खोले, क्योंकि वो अगर कुछ उड़ रहा है मशीन से तो आपको डैमेज कर सकता है, आपको इंज्योर कर सकता है। थैंक यू।